आज मैं आपको सूखी खांसी के बारे में बताना चाहती हूँ। सूखी खांसी के घरेलू इलाज के लिए आपको जिन चीज़ों की आवश्यकता होती है वह है शहद, अदरक, मुलेठी। ये खांसी से राहत देने के साथ साथ इम्यूनिटी का पावर को भी बढ़ाती है। 1 चम्मच शहद में अदरक मिला के कुछ रस बूंदों को मिलाकर पिए। सूखी खांसी होने के कारण पुरानी खांसी आमतौर पर सिगरेट के धुएं, पर्यावरण की जलन, एलर्जी, अस्थमा से होने वाली जलन के कारण होती है। सूखी खांसी के विभिन्न प्रकार हैं जो आपके गले में वायरल संक्रमण को बनाती है। सूखी खांसी के उपचार के लिए आपको 2 चम्मच शहद को आधे गिलास हल्के गर्म पानी में मिलाकर पिए। इसको नियमित सेवन करने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। सूखी खांसी में क्या ना खाएं? दही, छाछ, बर्फ़, फ्रिज का रखा ठंडा पानी ना पिएं। अगर आपको सूखी खांसी लगे तो आप गर्म चीज़ सेवन करें, जैसे गर्म हलवा, गरम गरम गुलाब जामुन, गरम दूध, गुड़। सूखी खांसी बंद नहीं हो रही तो क्या करें? 2 चम्मच में शहद में मिलाकर कुछ बूंदों को मिलाकर सेवन करें। इससे सूखी खांसी में आराम मिलेगा। किन चीज़ों से कफ बढ़ता है? खीरा, एवोकाडो, टमाटर, शकरकंद का सेवन नहीं करना चाहिए, इससे कफ बनता है। मैदे से बनी हुई चीज़ों का भी सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि खाने में बहुत भारी होता है। गले में कफ जमने के क्या कारण हैं? अगर आपको गले की छाती में कफ बहुत जमा हुआ है तो आपको तकलीफ़ होती है, तो सर्दी जुकाम, वायरल फ्लू इन्फेक्शन में सिगरेट नहीं पीना चाहिए। मुंह में कफ कैसे निकालें? गर्म पानी में नमक डाल के इसके गरारे करने से गुनगुने पानी से गरारे करें।